and a very welcome back to everyone. So today we are going to understand about a topic that is in your unit of plant tissue culture, right? So we are going to understand about the various instruments that are used in the plant tissue culture laboratory. I think you must be new to this subject. But then we will try to understand some terms, and also we will understand first of all what is plant tissue culture, and then we will move towards the topic of the instruments that are used in the plant tissue culture laboratory, right? So we start first of all with the understanding of what is plant tissue culture, right? So we know that plants are key to life, so ultimately we all are dependent upon plants, right? And we need to know some facts that like 90% of human calories actually come directly from plants. So whatever calories we humans are getting, 90% of it is coming from the plants. And also, the protein intake that we take, 80% of it comes from plants, right? But yes, there are cases, there are also people who derive nutrition, calories and proteins from animals, right? So the remaining percentage of human calories and protein intake comes from animals, right? But we also need to know that these animals are deriving their nutrition actually from plants, right? So plant is the ultimate source of getting any kind of nutrients, because plant is the only organism, only living organism that can make their own food, right? They perform photosynthesis, they use sunlight, and in that way they prepare food, which then we are utilizing, right? Maybe we as humans are utilizing, animals are utilizing, birds, insects and all are utilizing the prepared food by plants, right? So plant is the ultimate source. So now we also know that the population is continuously increasing, and with the increase in population, it becomes very important that the demand, as we know that the demand of plant, demand of the food will also increase, right? So as the demand of the food will increase, it is obvious that more food has to be formed, right? So as the population will increase, the demand will increase, and so it is very important that new technologies has to be found, right? So plants actually grow naturally at their own pace, right? But then as the population is increasing, to meet with the demand of the population, it is very important that we have some technologies that helps us making more plants so that more food can be provided, right? So this technology is important to suffice the demand of the increasing population. So for us, one such technology is plant tissue culture, right? So plant tissue culture is one such technology that deals with the multiplication of plants. अब क्योंकि हमें ज़्यादा plants बनाने हैं, because population increase हो रहा है, तो obviously demand increase होता है, and for that purpose it is important कि हम plants को multiply करें ज़्यादा से ज़्यादा. Right, so the more we will multiply the plants, the more food products will be formed, and ultimately the demand can be sufficed. So plant tissue culture is one such technology. Now we can say that plant tissue culture is in vitro cultivation of plant. Ab in vitro cultivation of plant kya hota hai? In vitro cultivation matlab ki jab hum plant ko एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में ग्रो करते हैं, फॉर एग्जांपल किसी लैब में ग्रो किया, तो उसको इन विट्रो बोलते हैं, राइट? सो देर आर टर्म्स लाइक इन विट्रो एंड इन वीवो.
So in vitro means when we cultivate the plant in the lab itself in controlled conditions, then we call it as in vitro cultivation, right? So plant tissue culture is an in vitro cultivation of plant. Now how is this cultivation done? ये cultivation होता कैसे है? It could be done from a single cell, from many cells like tissues and an organ, right? So plant tissue culture में in vitro cultivation किस तरीके से करते हैं? अलग अलग पार्ट्स यूज़ कर सकते हैं प्लांट के, कोई एक सेल भी यूज़ कर सकते हैं, कुछ कुछ टिश्यूज़ के पार्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं, एंड वी कैन ऑल्सो यूज़ ऑर्गन्स. सो लाइक आई फॉर एग्जाम्पल इन प्लांट टिश्यू कल्चर ओनली अ सिंगल लीफ कैन बी यूज टू फॉर्म अ होल प्लांट, अ स्टेम पार्ट कैन बी यूज और एन एम्ब्रियो कैन बी यूज, राइट? सो लाइक दिस वेरियस पार्ट्स ऑफ द प्लांट कैन ऑल्सो बी यूज टू कल्टिवेट अ होल प्लांट फ्रॉम इट, या तो सेल में से, या तो टिश्यू में से, या तो लीफ स्टेम, या तो प्लांट के कोई भी पार्ट में से हम नया प्लांट ग्रो कर सकते हैं. सो प्लांट की टिश्यू कल्चर वर्क्स ऑन दिस कॉन्सेप्ट बिकॉज एवरी सेल ऑफ द प्लांट हैज़ अ पोटेंशियल टू ग्रो इन टू न्यू प्लांट, राइट? बट दैट पोटेंशियल हैज़ टू बी एक्सप्लोर्ड. सो इन दिस वे वी कैन कल्टिवेट प्लांट इन द लेबोरेटरी, बट दिस ऑल हैपन्स अंडर एसेप्टिक कंडीशंस, राइट? एसेप्टिक कंडीशंस मीन्स कंडीशंस दैट आर स्टेराइल. ऐसी कंडीशंस में ग्रो करना है जहाँ पे कोई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का कंटामिनेशन नहीं है, अदरवाइज बहुत पॉसिबिलिटी है कि हम जो ट्रायल कर रहे हैं वो फेल हो जाएगा, राइट? सो दिस हैज़ टू बी डन अंडर एसेप्टिक कंडीशंस. नाउ प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी इज़ अ टोटली डिफरेंट लैब, सो इट हैज़ सम रिक्वायरमेंट्स. सो प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो है प्लांट पार्ट. एक तो हमको एक्सप्लांट चाहिए. प्लांट पार्ट यानी कि वो पार्ट जिसमें से हम नया प्लांट बनाने वाले हैं, राइट? सो दैट इज कॉल्ड एज एक्सप्लांट. सो फॉर अस व्हाट इज एन एक्सप्लांट? एक्सप्लांट इज द पार्ट ऑफ द प्लांट विच वी आर गोइंग टू यूज टू मेक अ न्यू प्लांट फ्रॉम इट. सेकेंड वी नीड न्यूट्रिशन मीडियम. न्यूट्रिशन मीडियम चाहिए. अगर प्लांट को ग्रो करना है तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि उसको ग्रो करने के लिए कुछ न्यूट्रिएंट्स चाहिए, राइट? व्हेन प्लांट इज इन सॉइल, जब प्लांट सॉइल में होता है तो उसे सॉइल में से सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, राइट? बट सिंस वी आर ग्रोइंग द प्लांट एक्सप्लांट डायरेक्टली इन द लैब, वी कैन नॉट ग्रो इट इन सॉइल बिकॉज सॉइल में वो होगा नहीं. तो वी हैव टू प्रोवाइड स्टेराइल एनवायरमेंट विदाउट माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एंड सो देयरफॉर दे नीड अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ न्यूट्रिशन मीडियम. तो एक प्रॉपर न्यूट्रिशन मीडियम चाहिए जिसमें से प्लांट न्यूट्रिएंट्स लेके ग्रो कर सके, राइट? एंड थर्ड वी नीड इज एसेप्टिक एनवायरमेंट. सो एसेप्टिक एनवायरमेंट एज आई टोल्ड इज एन एनवायरमेंट विच इज स्टेराइल, राइट? एन एनवायरमेंट वेयर देर आर नो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, देर इज़ नो कंटामिनेशन ऑफ एनी काइंड ऑफ माइक्रोब्स. बिकॉज अगर कंटामिनेशन होगा तो प्लांट पार्ट जो एक्सप्लांट हमने लिया है वो भी कंटामिनेट हो जाएगा, एंड देन द होल एक्सपेरिमेंट विल फेल, राइट? सो दीज आर द थ्री बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ अ प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी, राइट? सो देयर कम्स द पिक्चर ऑफ लैब ऑर्गेनाइजेशन. सो इट बिकम्स वेरी इम्पॉर्टेंट कि जो प्लांट टिश्यू कल्चर लैब है वो हम ऑर्गेनाइज करके रखें, राइट? सो व्हेन इट कम्स टू लैब ऑर्गेनाइजेशन, फर्स्ट थिंग दैट इज प्रॉपर प्लेसमेंट ऑफ ऑल इंस्ट्रूमेंट्स. बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में यूज़ होते हैं, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हम इंस्ट्रूमेंट्स जो भी यूज़ करते हैं उसको प्रॉपरली उसकी जगह पर प्लेस करें, राइट?
ताकि हमारा लैब जो है वो ऑर्गेनाइज दिखे और हमें पता चले कि अगली बार काम करना है तो वी नीड टू नो दैट वेयर द इंस्ट्रूमेंट्स हैज़ बीन केप्ट. सेकेंड इज सेपरेशन ऑफ डिफरेंट एरियाज. राइट नाउ दिस एरियाज वाला पार्ट वी विल अंडरस्टैंड इन द नेक्स्ट लेक्चर, बट इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी देर आर सर्टन डिफरेंट एरियाज दैट आर देयर दैट आर सेपरेट फ्रॉम ईच अदर बिकॉज एवरी एरिया हैज़ इट्स ओन पर्पस. सो प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी में अलग अलग एरियाज बनाए जाते हैं और हर एरिया का अपना खुद का एक पर्पस होता है. राइट ये जो एरियाज है इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, बट आज हम इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं. राइट सो लैब ऑर्गेनाइजेशन में एक तो हमें इंस्ट्रूमेंट्स प्रॉपरली प्लेस करने हैं. राइट और दूसरा कि अलग अलग एरिया का सेपरेशन करना है और कौन से एरिया में क्या इंस्ट्रूमेंट आएगा वो भी देखना होता है. राइट सो दीज आर द टू मेन थिंग्स दैट कम्स इन लैब ऑर्गेनाइजेशन. राइट तो इट इज़ जस्ट नॉट अबाउट लैब. इवन एट आर होम इट बिकम्स इम्पॉर्टेंट टू ऑर्गेनाइज एवरीथिंग. हम चाहे घर में हो या ऑफिस में हो, वी हैव टू ऑर्गेनाइज थिंग्स बिकॉज ओनली इफ वी ऑर्गेनाइज थिंग्स, ओनली इफ दिस थिंग्स आर प्रेजेंट एट प्रॉपर प्लेस, ओनली एट दैट टाइम वी कैन गेट द थिंग्स एट द राइट टाइम. राइट अदरवाइज हम सिर्फ ढूंढते रह जाते हैं. राइट सो इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी ऑर्गेनाइज द लैब दैट इज़ टू बी यूज इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. राइट सो टुडे वी विल अंडरस्टैंड अबाउट द इंस्ट्रूमेंट्स दैट आर यूज इन द प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. राइट सो ओके वन थिंग दैट आई कैन मेक यू अंडरस्टैंड विद द डायग्राम अबाउट प्लांट टिश्यू कल्चर इज फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ प्लांट. ये एक प्लांट है. राइट फॉर एग्जाम्पल ये राइस का प्लांट है. ठीक है तो हमें इस प्लांट में से नया प्लांट और प्लांट्स को मल्टीप्लाई करना है. ठीक है तो हम क्या करेंगे कि ये जो राइस प्लांट है इसमें से कोई भी एक पार्ट ले लेंगे. फॉर एग्जाम्पल मैंने लीफ टिप का पार्ट लिया. ठीक है तो बहुत सारे लीफ टिप मैं ले लूँगी और उसको आई विल प्लेस इट इन अ न्यूट्रिशन मीडियम. राइट सो दिस इज़ न्यूट्रिशन मीडियम, दिस इज़ पेट्री प्लेट और पेट्री प्लेट में न्यूट्रिशन मीडियम रखा है. न्यूट्रिशन मीडियम इज़ लाइक अ फूड फॉर द प्लांट टू ईट सो दैट प्लांट कैन ग्रो बाय यूजिंग दैट फूड. राइट हमें भी ग्रो करना है तो हमें फूड चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए. सिमिलरली प्लांट को भी ग्रो करना है तो प्लांट को भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए. राइट सो टू मेक द न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल टू प्लांट अ न्यूट्रिशन मीडियम इज़ यूज. सो दिस ब्लू पार्ट इज न्यूट्रिशन मीडियम एंड वी आर कटिंग द लीफ टिप विच वी कॉल एज द एक्स प्लांट. हमारे लिए अभी एक्स प्लांट क्या है? लीफ टिप. मैंने लीफ टिप लिया सो आई कॉल द लीफ टिप एज द एक्स प्लांट. सो एक्स प्लांट को हमें इस न्यूट्रिशन मीडियम के ऊपर रखना है एंड दिस टेक्स टाइम टू ग्रो. दिस बिकम्स कैलस एंड देन लेटर ऑन दिस बिकम्स प्लांट. तो एक लंबा प्रोसेस है ये. तो इसमें से और नए प्लांट्स बनते हैं. हर एक ये जो हमने रखा है लीफ टिप इसमें से काफ़ी सारे प्लांट्स बन सकते हैं क्योंकि ये जो है न्यूट्रिशन मीडियम में से न्यूट्रिएंट्स लेगा एंड देन स्लोली स्लोली इसमें से सारे ऑर्गन्स बनने लगेंगे. राइट सो दीज लीफ टिप और सेल्स विल टेक न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द न्यूट्रिशन मीडियम एंड द ऑर्गन्स ऑफ द प्लांट विल स्टार्ट ग्रोइंग. सो देयरफॉर दिस विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ मेनी मेनी मोर राइस प्लांट्स एंड दिस इज़ द रिक्वायरमेंट ऑफ द टाइम बिकॉज एज द पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग ऑब्वियसली द फूड सप्लाई हैज़ टू इंक्रीज. राइट सो दिस इज अ नॉर्मल प्रोसेस ऑफ प्लांट टिश्यू कल्चर. सो दिस इज ग्रोइंग सिंगल सेल्स फ्रॉम अ प्लांट विच लीड्स टू डेवलपमेंट ऑफ न्यू प्लांट. सो एक प्लांट में से सिंगल सेल को ग्रो करना और फिर उसमें से और बहुत सारे न्यू प्लांट्स को ग्रो करना उसको प्लांट टिश्यू कल्चर बोलते हैं. सो ओके सम टर्म्स दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड बिफोर प्रोसीडिंग टू द पार्ट ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स बिकॉज ये जो टर्म्स है ये बार बार आपके प्लांट टिश्यू कल्चर के यूनिट में आएंगे
और ये इम्पॉर्टेंट टर्म्स है जो आपको समझना ज़रूरी है, राइट? सो फर्स्ट टर्म इज़ एक्सप्लांट. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड दैट एनी प्लांट पार्ट यूज्ड टू ट्रांसफ़र इन द न्यूट्रिशन मीडियम विल बी कॉल्ड एज एक्सप्लांट. कोई भी प्लांट का पार्ट ले लो, चाहे सेल हो, चाहे टिश्यू हो, राइट, लीफ हो, स्टेम हो, लीफ टिप हो, राइट, या तो फिर कुछ एम्ब्रियो का पार्ट ले लिया है, राइट. तो कोई भी प्लांट पार्ट जिसको मैं न्यूट्रिशन मीडियम पे रखूँगी उसको आई विल से एज द एक्सप्लांट, राइट. सो दैट इज़ द एक्सप्लांट, द एक्चुअल प्लांट मटीरियल दैट वी विल यूज टू ट्रांसफर इट इन द न्यूट्रिशन मीडियम. देन सेकेंड टर्म इज एसेप्टिक कंडीशन. अगेन आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस. सो एसेप्टिक कंडीशंस आर कंडीशंस विच आर फ्री फ्रॉम कंटामिनेशन कॉज्ड बाय माइक्रो ऑर्गेनिज्म. तो ऐसी कंडीशंस जिसमें कंटामिनेशन नहीं है, जिसमें माइक्रोब्स नहीं है. कंटामिनेशन तब होगा जब माइक्रोब्स प्रेजेंट होंगे, राइट, क्योंकि एनवायरनमेंट में बहुत सारे माइक्रोब्स होते हैं, फंजाई होता है, बैक्टीरिया होता है, राइट. तो बहुत सारे टाइप के बैक्टीरिया, फंजाई, सब माइक्रोब्स होते हैं. तो इफ़ दीज माइक्रोब्स आर प्रेजेंट, राइट, अगर एसेप्टिक कंडीशंस नहीं होगा और माइक्रोब्स प्रेजेंट होंगे, तो जो प्लांट का जो हम पार्ट यूज़ करते हैं वो कंटामिनेट हो जाएगा और वो ग्रो नहीं कर पाएगा, क्योंकि माइक्रोब्स विल स्टार्ट अटैकिंग ऑन द प्लांट पार्ट एंड द प्लांट पार्ट विल अल्टीमेटली डाई, राइट. सो दिस बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी हैव एसेप्टिक कंडीशंस. थर्ड टर्म इज स्टेरिलाइजेशन. सो स्टेरिलाइजेशन इज एनी प्रोसेस दैट रिमूव्स कंटामिनेशन और किल्स द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. सो वो प्रोसेस जिससे हम कंटामिनेशन को रिमूव करते हैं ताकि हमें एसेप्टिक कंडीशन मिल सके, उसको हम बोलते हैं स्टेरिलाइजेशन, राइट. सो एसेप्टिक कंडीशन मतलब कि ऐसा कंडीशन जहाँ पे कंटामिनेशन नहीं है, पर ऐसा कंडीशन तो हमें क्रिएट करना पड़ेगा, राइट. सो वो प्रोसेस जिससे हम कंटामिनेशन रिमूव करते हैं या तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करते हैं, वी कॉल दैट प्रोसेस एज स्टेरिलाइजेशन. सो इट इज़ द प्रोसेस ऑफ रिमूवल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म और इट इज़ द प्रोसेस दैट रिमूव्स कंटामिनेशन, राइट. एंड अनदर टर्म इज मीडियम. दूसरा नेक्स्ट टर्म जो हमें समझना है दैट इज मीडियम. दिस ऑल्सो आई हैव एक्सप्लेन. सो दिस इज़ अ ग्रोथ और कल्चर मीडियम कंटेनिंग न्यूट्रिएंट्स फॉर द प्लांट्स. सो प्लांट्स को बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, लाइक मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, राइट. सो वी हैव टू प्रोवाइड ऑल दोज मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स टू द प्लांट, क्योंकि अगर प्लांट को ये न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं करेंगे तो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि प्लांट डायरेक्टली ऐसे ही ग्रो हो जाएगा. सो जो भी एक्सप्लांट हमने यूज़ किया है, वी हैव टू प्रोवाइड इट ग्रोथ और कल्चर मीडियम. एंड एज आई विल प्रोवाइड दिस मीडियम, दीज एक्सप्लांट्स दे विल स्टार्ट ग्रोइंग यूटिलाइजिंग द न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट. सो मीडियम इज एक्चुअली अ फूड फॉर द प्लांट. इन सिंपल टर्म्स दिस इज़ द फूड फॉर द प्लांट. प्लांट को जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए, खाना चाहिए, वो मिलता है मीडियम में से, राइट. सो यू कैन रिमेंबर लाइक दिस, वी ऑल्सो रिक्वायर फूड एंड सो प्लांट्स ऑल्सो रिक्वायर फूड एंड दैट कम्स फ्रॉम द न्यूट्रिएंट मीडियम, न्यूट्रिशन मीडियम इन द प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी, राइट. सो दिस मीडिया प्रिपरेशन इज ऑल्सो अ स्टेप इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. ओके, सो आई होप दैट दीज टर्म्स आर क्लियर विथ यू. सो क्योंकि ये टर्म आपको बार बार यूज़ होंगे तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप लोग ये टर्म अपने माइंड में क्लियर रखो, राइट. ओके, दिस इज़ द सेम थिंग दैट आई सेड, डिज़ाइन टू सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनिज्म और प्लांट. ओके, वन मोर पॉइंट दैट आई कैन टेल यू हियर इज़ दैट मीडियम इज़ नॉट ओनली यूज्ड फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स. क्योंकि हम प्लांट टिश्यू कल्चर की बात कर रहे हैं तो इसलिए आई एम टेलिंग दैट वी आर यूजिंग मीडियम फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स, राइट. बट अगर हम माइक्रोबायोलॉजी साइड में भी जाएँ जहाँ पर माइक्रोब्स को ग्रो करते हैं, तो फॉर द ग्रोथ ऑफ द माइक्रोब्स ऑल्सो न्यूट्रिशन मीडियम इज़ यूज्ड.
So, because microbes also require nutrients, right? So, if we want to grow fungi or if we want to grow bacteria, then also nutrition medium is used. But the composition of every nutrition medium is अलग, right? Because जो रिक्वायरमेंट बैक्टीरिया की होती है ग्रोथ करने की, ज़रूरी नहीं है वही रिक्वायरमेंट फंजाई की भी होगी. सो द न्यूट्रिशन मीडियम फॉर बोथ माइट डिफर, लाइकवाइज द न्यूट्रिशन मीडियम फॉर प्लांट्स ऑल्सो डिफर. बट न्यूट्रिशन मीडियम इज़ रिक्वायर्ड बाई बोथ प्लांट्स एंड ऑल काइंड ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म टू ग्रो इफ वी वॉन्ट टू ग्रो दैम इन द लेबोरेटरी, राइट? सो नाउ लेट अस स्टार्ट विद द टॉपिक ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स रिक्वायर्ड इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. सो देर आर मैनी इंस्ट्रूमेंट्स देर आर रिक्वायर्ड इन द प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. दीज आर ऑटोक्लेव, वेइंग बैलेंस, हॉट एयर ओवन, माइक्रोवेव ओवन, हॉट प्लेट, पीएच मीटर, LAF, और वी कैन ऑल्सो कॉल दिस एज लेमिनार एयर फ्लो चैम्बर और लेमिनार एयर फ्लो हुड, डिस्टिलेशन यूनिट. नाउ अपार्ट फ्रॉम दिस देर आर शेकर्स, ग्लासवेयर्स, लैबवेयर्स, राइट? सो मैनी इंस्ट्रूमेंट्स आर यूज इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी सो दैट आवर वर्क बिकम्स ईजियर इन कल्चरिंग द प्लांट्स, राइट? सो वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स दैट आर यूज इन प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल स्टार्ट विद द अंडरस्टैंडिंग ऑफ ऑटोक्लेव, राइट? सो ऑटोक्लेव इज इन वेरी सिंपल टर्म अ सोफिस्टिकेटेड प्रेशर कुकर, राइट? सो वाई वी कॉल इट अ प्रेशर कुकर, बिकॉज हम हमारे घर में भी प्रेशर कुकर यूज करते हैं, राइट? सो ऑटोक्लेव इज जस्ट अ लैब टर्म, राइट? बट ऑटोक्लेव इज द सेम थिंग. द प्रेशर कुकर दैट यू यूज एट योर होम इज कॉल्ड एज ऑटोक्लेव, बट इन लेबोरेटरी द प्रेशर कुकर इज ऑफ मच लार्जर इन साइज इन कंपेरिजन टू दोज दैट वी यूज एट आर होम्स, राइट? सो दिस इज अ सोफिस्टिकेटेड प्रेशर कुकर एंड दैट्स वाई इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम वॉट वी यूज इन द होम. इट जस्ट डिफर्स इन साइज, राइट? सो दिस इज कॉल्ड ऑटोक्लेव. या सो आई थिंक यू कैन अंडरस्टैंड दिस विद द हेल्प ऑफ द दिस फोटो, राइट? सो दिस इज अ स्मॉल साइज प्रेशर, स्मॉल साइज ऑटोक्लेव एंड दिस इज मच लार्जर इन साइज. बट दिस इज लार्जर देन वॉट वी यूज एट आर होम एंड दिस इज स्टिल लार्जर. वाई इज इट लार्जर? बिकॉज सो मेनी थिंग्स हैज़ टू बी केप्ट इन साइड इट, राइट? सो देयरफॉर दीज आर लार्जर इन साइज इन द लेबोरेटरी, राइट? सो दीज आर मेनली यूज फॉर स्टेरिलाइजेशन. सो वॉट इज द मेन पर्पज ऑफ ऑटोक्लेव? ऑटोक्लेव इज यूज फॉर द स्टेरिलाइजेशन पर्पज. एज आई टोल्ड, हमें जो भी इंस्ट्रूमेंट्स, जो भी ग्लासवेयर्स, जो भी हम यूज़ करेंगे, वो सब कुछ हमें स्टेरिलाइज करना है. एवरीथिंग हैज़ टू बी डी कंटामिनेटेड. माइक्रो ऑर्गेनिजम्स शुड नॉट बी देयर इन द प्रोसेस ऑफ कल्चरिंग प्लांट. तो हम जो भी ग्लासवेयर्स यूज़ करते हैं, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं, सब को डी कंटामिनेट करना पड़ता है. सब में से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को रिमूव करना पड़ता है और इसके लिए मेनली ऑटोक्लेव यूज़ होता है, राइट? सो दिस इज़ अ प्रेशर कुकर, राइट? एंड प्रेशर कुकर में हम क्या डालते हैं यूजुअली? यहाँ पे लैब में ऑल द ग्लासवेयर्स, जितने भी ग्लासवेयर्स हैं, जो भी आपका, कितनी बार, जो भी आपका मीडियम होता है, राइट? कुछ कुछ छोटे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, वो सबको स्टेरिलाइज करने के लिए वी यूज़ ऑटोक्लेव. सो आइदर द मीडियम, जो ग्रोथ मीडियम है, उसको स्टेरिलाइज करना पड़ता है, ग्लासवेयर्स जो भी यूज़ करते हैं उसको स्टेरिलाइज करना पड़ता है, और इंस्ट्रूमेंट्स जो भी यूज़ होते हैं, सो वी हैव टू स्टेरिलाइज दैट ऑल्सो. एंड फॉर दैट स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस वी आर यूजिंग ऑटोक्लेव. सो क्योंकि लैब में तो बहुत सारे ग्लासवेयर्स होते हैं, राइट? कितनी बार मीडिया का अमाउंट भी ज़्यादा होता है, राइट?
इसलिए जो साइज होता है वो लार्जर होता है, तो कहीं पे इस साइज का भी होता है, कहीं पे इस साइज का भी होता है, राइट? सो डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट द ऑटोक्लेव साइज कैन वेरी, राइट? इवन इनफैक्ट आई कैन से दैट जो घर में भी प्रेशर कुकर यूज़ होता है उसको भी ऑटोक्लेव की तरह लैब में यूज़ किया जाता है, बिकॉज आई हैव माई सेल्फ यूज इट, राइट? सो योर नॉर्मल प्रेशर कुकर इज़ द ऑटोक्लेव, बट क्योंकि उसकी साइज़ छोटी होती है तो सब उसमें नहीं आ सकता, एंड देयरफॉर इन द लेबोरेटरी दीज आर ऑफ लार्जर साइजेस। बट अगर थोड़ा सा ही मीडिया है, बहुत कम ही मीडिया है, और 3-4 ग्लासवेयर है, और उसको स्टेरिलाइज करना है, तो वी कैन ऑल्सो डू इन द नॉर्मल प्रेशर कुकर दैट वी यूज़ एट होम, राइट? सो दीज आर एक्चुअली इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड, एज यू कैन सी दैट देर इज़ नॉब्स गिवन, द केबल इज़ गिवन, दिस कैन बी अटैच्ड इन द कुकर, प्लग हैज़ बिन गिवन, एंड दिस इज़ इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड। इट हैज़ अ हीटिंग सिस्टम एंड कंटेनर्स टू होल्ड वेसल्स, सो दिस ऑटोक्लेव इज़ हैविंग अ हीटिंग सिस्टम इनसाइड, एंड देर इज़ कंटेनर्स ऑल्सो प्रेजेंट्स, द कंटेनर कैन होल्ड द वेसल्स। सो जैसे मैंने बताया कि ग्लासवेयर्स और वेसल्स और मीडियम को स्टेरिलाइज करने के लिए यूज़ करते हैं हम ऑटोक्लेव को, तो ऑटोक्लेव में कंटेनर्स भी होते हैं और सेक्शंस भी होते हैं जहाँ पे हम वेसल्स को रख सकते हैं, ठीक है? द आउटर बॉडी इज़ आइदर स्टील और गन मेटल, जो बाहर की बॉडी होती है वो स्टील या गन मेटल की होती है, एंड द लिड हैज़ प्रेशर गॉज, स्टीम रिलीज कॉक एंड टाइमर। एज यू कैन सी यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं लिड के ऊपर, ये जो ढक्कन है, राइट, जो कवर है उसके ऊपर कुछ चीज़ें हैं। सो यहाँ पे दिस इज़ प्रेशर स्टीम रिलीज एरिया, राइट? ये तो हमारे घर के कुकर में भी होता है जहाँ से स्टीम रिलीज होता है, राइट? देन दिस इज़ प्रेशर गॉज, दिस शोज़ द प्रेशर इन द ऑटोक्लेव, राइट? तो ये भी इम्पॉर्टेंट होता है, एंड देर इज़ ऑल्सो समटाइम्स टाइमर इफ़ यू वॉन्ट टू नो दैट हाउ मच टाइम इट इज़ टू बी केप्ट। सो वी हैव टाइमर ऑल्सो, यू कैन सी हियर ऑल्सो, दिस इज़ द प्रेशर गॉज, राइट? एंड ये जो आपको सब नॉब्स दिख रहे हैं, ये एक्चुअली क्योंकि ये लार्ज साइज ऑटोक्लेव है, इसका डिज़ाइन थोड़ा अलग है, राइट? और ये जो है ये ओपनिंग नॉब्स है, लिड जो है वो खोलने का की है, ये जो सारे दिख रहे हैं, राइट? सो दिस इज़ ऑटोक्लेव, द लिड हैज़ प्रेशर गॉज, जहाँ पे आप प्रेशर देख सकते हैं स्टीम रिलीज करने के लिए, यहाँ पे जो हम घर पे बोलते हैं सीटी, राइट? सो वो होता है, एंड टाइमर है, ठीक है? ऑल्सो दीज आर अवेलेबल इन डिफरेंट साइजेस, एज आई ऑलरेडी टोल्ड, अलग अलग साइजेस में अवेलेबल है, और इनकी कैपेसिटी वेरी करती है रिक्वायरमेंट के ऊपर। आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आपको कितना कितना उसमें मीडियम डालना है, कितना ग्लासवेयर्स डालने हैं, कितने इंस्ट्रूमेंट्स आपके यूज़ होते हैं, उसके बेसिस पे इसकी कैपेसिटी वेरी कर सकती है, फ्रॉम मिनिमम 5 to 100 liters। सो यहाँ पे लिखा है दिस इज़ 29 liters, तो ऑब्वियसली ये और ज़्यादा का होगा, राइट? सो दिस इज़ 5 to 100 liters कैपेसिटी तक के ऑटोक्लेव्स आते हैं मार्केट में, राइट? सो आई होप दैट द ऑटोक्लेव इज़ क्लियर विथ यू। ऑल यू नीड टू नो इज़ दिस इज़ अ सिंपल प्रेशर कुकर दैट यू यूज़ एट योर होम, क्योंकि इसमें स्टीम सर्कुलेशन होता है, तो स्टीम से जो है सारे माइक्रोब्स जो है वो स्टरीलाइज हो जा जो जो भी हम चीज़ यूज़ करते हैं वो स्टरीलाइज हो जाता है, और माइक्रोब सारे हाई प्रेशर की वजह से किल हो जाते हैं। सो वाई शुड वी यूज़ ऑटोक्लेव, बिकॉज द हाई प्रेशर हीट इज़ नीडेड टू स्टेरिलाइज। तो हमें जब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को किसी भी सरफेस पे से निकालना होता है तो हाई प्रेशर हीट चाहिए, तो वो हमें मिलता है ऑटोक्लेव में से। एंड मैनी फंगल स्पोर्स फ्रॉम फंजाई एंड बैक्टीरिया आर किल्ड एट 121 डिग्री सेल्सियस ओनली। सो दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट, ऑटोक्लेव में टेम्परेचर जो है 121 डिग्री सेल्सियस तक भी जाता है, और ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी सारे स्पोर्स जो होते हैं फंगस के और बैक्टीरिया के, जो एयर में होते हैं, जो ग्लासवेयर्स के ऊपर होते हैं,
वो सब जो है 121 डिग्री सेल्सियस पे ही किल होते हैं। तो अगर उससे नीचे का टेम्परेचर होगा तो दे कैन सर्वाइव, राइट। एंड देयरफॉर दिस बिकम्स इम्पॉर्टेंट दैट द टेम्परेचर रीचेज 121 डिग्री सेल्सियस, सो दैट द स्पोर्स, द वेरी वेरी माइन्यूट स्पोर्स ऑफ द फंजाई कैन बी, फंजाई एंड बैक्टीरियाज एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैन बी किल्ड। सो दिस इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट स्टेरिलाइजेशन इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर स्टेरिलाइजिंग द मीडियम, द ग्लासवेयर्स एंड ऑल्सो सम इंस्ट्रूमेंट्स, राइट। नाउ वी मूव टूवर्ड्स द नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट, दैट इज योर हॉट एयर ओवन, राइट। सो ओवन तो सबने सुना है, ओवन इज समथिंग दैट वी यूज टू मे बी बॉइल समथिंग और गरम करने के लिए यूज करते हैं, राइट। बट दिस इज एन हॉट एयर ओवन, मतलब विद द हेल्प ऑफ ड्राई हॉट एयर स्टेरिलाइजेशन इज डन इन दिस ओवन। सो दिस इज यूज फॉर स्टेरिलाइजेशन बाय ड्राई हीट। सो हियर हॉट एंड ड्राई हीट इज यूज टू स्टेरिलाइज द इंस्ट्रूमेंट्स। सो एज यू कैन सी दिस इज अ हॉट एयर ओवन, बहुत सारे मॉडल्स होते हैं इसके, बट दिस इज़ बेसिक मॉडल, कैन बी सीन इन मैनी लेबोरेटरीज। सो वेन वी ओपन द हॉट एयर ओवन इन दिस वे सेक्शंस आर देयर, राइट। इसके अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं जो चीज़ हमें ड्राई करनी है, जिसको स्टेरिलाइज करना है। सो वी कैन कीप ग्लासवेयर्स इनसाइड, वी कैन कीप सम ऑफ द प्लांट मटीरियल, जैसे कुछ प्लांट एक्सट्रैक्ट्स होते हैं, प्लांट को हमने पाउडर करके रखा होता है तो उसको भी अगर ड्राई करना है तो इसके अंदर रखते हैं, राइट। सो फॉर ड्राइंग वी यूज़ हॉट एयर ओवन फॉर स्टेरिलाइजेशन पर्पस। सो यूजुअली ग्लासवेयर्स आर ड्राइड इन दिस। अब क्या होता है कि सबसे पहला स्टेरिलाइजेशन इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ होता है वो होता है ऑटोक्लेव। ऑटोक्लेव में स्टेरिलाइज होने के बाद जब हम उस इंस्ट्रूमेंट, उस ग्लासवेयर को बाहर निकालते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैंने एक बीकर ऑटोक्लेव में डाला और उसको मैंने स्टरिलाइज किया, अब मैं उसे बाहर निकालती हूँ, तो यूजुअली क्या होता है कि वो जो बीकर होगा वो वेट होगा बिकॉज ऑफ स्टीम। तो उसकी वेटनेस मुझे जब निकालनी है तो मैं उस बीकर को इसके अंदर डाल दूंगी, क्योंकि ये हॉट एयर ओवन है, तो हॉट एयर ओवन में हीट की वजह से वो सारा जो भी स्टीम है, वाटर कंटेंट है, जो वेटनेस है बीकर में, वो रिमूव हो जाएगा। सो दैट इज़ द पर्पज़ ऑफ हॉट एयर ओवन एंड दिस इज़ ऑल्सो अ काइंड ऑफ स्टेरिलाइजेशन, राइट। सो ग्लासवेयर्स आर ड्राइड इन दिस हॉट एयर ओवन। इट किल्स द ऑर्गेनिज्म बाई ऑक्सीडाइजिंग देयर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स। सो ऑर्गेनिजम्स में जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होता है उसका ऑक्सीडाइजेशन करके उस ऑर्गेनिज्म को किल करता है। इट इज़ अ डबल वॉल्ड चैम्बर। तो आप देख सकते हो कि ये जो वॉल है इसका बहुत थिक है, ठीक है, आपको एक ही वॉल दिख रहा है बट ये एक्चुअली डबल वॉल्ड है, अंदर दो वॉल्स है, ठीक है, एंड गैप इज़ वेल इंसुलेटेड। और दो वॉल है अंदर, वो दोनों वॉल के बीच का गैप जो है वेल इंसुलेटेड है। वेल इंसुलेटेड मीन्स कि एक हीटिंग सिस्टम चलता है अंदर, अच्छे से इंसुलेशन है, जिसकी वजह से अंदर पूरा यूनिफॉर्म हीटिंग होता है, पूरा वॉल जो है यूनिफॉर्मली ऊपर से नीचे तक हीट होगा, जिसकी वजह से यूनिफॉर्म हीटिंग, जो भी हमने चीज़ अंदर रखा है उसको मिलेगा, राइट। सो गैप इज़ वेल इंसुलेटेड बिटवीन द डबल वॉल्ड चैम्बर ऑफ द हॉट एयर ओवन। शेल्स आर प्रेजेंट इनसाइड। एज आई टोल्ड देर आर शेल्स, द कीपिंग केस फॉर द मटीरियल इज प्रेजेंट इनसाइड एंड यूनिफॉर्म हीटिंग टेक्स प्लेस बिकॉज ऑफ द वेल इंसुलेशन, बिकॉज देर इज प्रॉपर हीटिंग सिस्टम इनसाइड बिटवीन द वॉल, सो यूनिफॉर्म हीटिंग टेक्स प्लेस एंड हीटिंग एलिमेंट्स इन बिलो एंड साइड वॉल्स। हीटिंग एलिमेंट्स आर प्रेजेंट इन द साइड वॉल्स ऑल्सो, बिलो ऑल्सो, राइट। सो दिस गिव्स यूनिफॉर्म हीटिंग। देर इज इन बिल्ट थर्मोस्टैट प्रेजेंट, द सेम थिंग दैट आई टोल्ड, दैट
There is inbuilt thermostat. That is, what is thermostat is actually it maintains the temperature. तो अगर फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट के आज के दिन टेम्परेचर इतना ही रहना चाहिए, सो आई हैव कंट्रोल ओवर द टेम्परेचर ऑल्सो. सो दिस मेंटेन्स द टेम्परेचर. थर्मोस्टेट का काम क्या होता है कि वो टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है. सो दैट इज़ इन बिल्ट थर्मोस्टेट प्रेजेंट इनसाइड द हॉट एयर ओवन. एंड ऑल्सो देर आर कैलिब्रेटिंग नॉब्स. तो अगर मुझे कोई भी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे रखना है तो कैलिब्रेटिंग नॉब्स भी दिए हैं हॉट एयर ओवन में, राइट? सो या दैट इज़ इट अबाउट हॉट एयर ओवन, वेयर यूजुअली स्टेरिलाइजेशन इज़ डन आफ्टर स्टेरिलाइजिंग इट विद द हेल्प ऑफ ऑटोक्लेव, और इफ़ यू वॉन्ट टू ड्राई सम प्लांट एक्सट्रैक्ट्स, राइट, देन ऑल्सो हॉट एयर ओवन इज़ यूज्ड. राइट, सो कमिंग टू द नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट, द थर्ड इंस्ट्रूमेंट, दिस इज वेइंग बैलेंस. नाउ आई होप यू मस्ट हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड दैट वेइंग बैलेंस इज समथिंग इन विच वी कैन वे सम प्लांट एक्सट्रैक्ट में भी, और कोई भी केमिकल को अगर हमें मेजरमेंट करना है तो वेइंग बैलेंस इज यूज्ड. सो एज वी जस्ट डिस्कस्ड बिफोर दैट मीडिया इज़ रिक्वायर्ड फॉर प्लांट ग्रोथ. प्लांट को ग्रो करने के लिए मीडिया चाहिए. तो वो मीडिया बनता कैसे है? हमें कुछ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स डालने पड़ते हैं तब जाके मीडिया बनता है. सो टू प्रिपेयर द मीडिया वी रिक्वायर केमिकल्स, एंड फॉर मेजरिंग दिस केमिकल्स वी रिक्वायर वेइंग बैलेंस. तो केमिकल हम किसी भी अमाउंट में नहीं डाल सकते. सो देर आर स्पेसिफिक मेजरमेंट्स टू बी टेकन, और उन मेजरमेंट्स को लेने के लिए हमें लैब में वेइंग बैलेंस भी चाहिए. सो दिस वेइंग बैलेंस जो होता है इट यूजुअली मेजर्स इन ग्राम्स टू माइक्रोग्राम्स. अब वेइंग बैलेंस अलग अलग टाइप का आता है. ऐसे वेइंग बैलेंस भी होते हैं जो ग्राम्स में वेट मेजर करता है. ऐसे वेइंग बैलेंस भी होते हैं जो मिलीग्राम में या माइक्रोग्राम में मेजरमेंट लेता है, राइट? तो कुछ कुछ जो रिक्वायरमेंट्स होती है ग्राम्स में होती है, कुछ माइक्रोग्राम्स में होती है, राइट? सो डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट अलग अलग वेइंग बैलेंस मिलते हैं. इनफैक्ट कुछ वेइंग बैलेंस ऐसे भी होते हैं जहाँ पे जिसमें ग्राम, माइक्रोग्राम, मिलीग्राम सारे मेजरमेंट्स एक ही वेइंग बैलेंस में कर सकते हैं. ऐसी सेटिंग्स भी होती है. सो वेइंग बैलेंस हैविंग मेजरमेंट्स आर नीडेड बिकॉज वी रिक्वायर टू मेजर द केमिकल्स फॉर द प्रिपरेशन ऑफ मीडिया. सो फॉर एनालिटिकल पर्पस सिंगल पैन बैलेंस ऑफ 100 to 200 ग्राम कैपेसिटी इज यूज्ड. एनालिटिकल पर्पस मतलब कि हमें बहुत डीप में नहीं जाना है, सिर्फ हमें नॉर्मल ग्राम्स में मेजरमेंट करना है, सिर्फ एनालाइज करना है कुछ सैंपल को, तो सिंगल पैन बैलेंस भी चलता है. सिंगल पैन बैलेंस मतलब ये इसको जो है इसको हम पैन बोलते हैं. अगर सिंगल है तो उसको सिंगल पैन बैलेंस बोलते हैं, ठीक है? तो 100 to 200 ग्राम कैपेसिटी का सिंगल पैन बैलेंस भी काफ़ी होता है अगर सिर्फ ग्राम में ही मेजरमेंट करना हो तो. पर अगर माइक्रोवेट लेना है, बहुत कम वेट का केमिकल लेना है, मेजर करना है, सो वी माइट नीड इलेक्ट्रॉनिक टॉप लोडिंग बैलेंस. इलेक्ट्रॉनिक टॉप लोडिंग बैलेंस का मतलब होता है ये आप देख रहे हो कि ऊपर जो है एक सर्कल है, ठीक है? तो इसको टॉप लोडिंग बैलेंस बोलते हैं. मतलब आप ऊपर से ही केमिकल डाल सकते हो, ठीक है? एंड उसमें प्रिसीजन होता है, मतलब बिल्कुल भी एरर जो है वो इसमें बताएगा कि प्लस माइनस 0.005 ग्राम प्रिसीजन, मतलब कि प्लस माइनस एरर जो भी होगा वो भी उसमें होता है, ठीक है? सो माइक्रोवेट है क्योंकि, तो एक प्रॉपर ऐसा बैलेंस चाहिए जिसमें माइक्रोग्राम्स या मिलीग्राम्स में भी मेजरमेंट कर सके. नाउ व्हाई इज़ दिस इम्पॉर्टेंट? बिकॉज ये हमको एक्यूरेसी देता है. मतलब हमारा जो मेजरमेंट हमने लिया वो कितना एक्यूरेट है, कितना एग्जैक्ट है, वो हमें पता चलता है.
देन सेंसिटिविटी, इट ऑल्सो शोज सेंसिटिविटी, मतलब कि आपका जो आपने मेजरमेंट लिया वो कितना, आपका बैलेंस जो है वो कितना सेंसिटिव है, कितना पॉइंट में भी उसने डिफरेंस बताया, दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. वेइंग बैलेंस इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर क्विक वेइंग, राइट, क्योंकि हमें मेजरमेंट करना है तो जल्दी से मैं अपना केमिकल मेजर कर सकूँ. फॉर दैट पर्पस, फॉर क्विक मेजरमेंट ऑल्सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट. फॉर ईजी हैंडलिंग, आसानी से हैंडल कर सके केमिकल्स को और मेजरमेंट कर सके, इसलिए वेइंग बैलेंस इम्पॉर्टेंट है. और हमें इससे डायरेक्ट रीडिंग मिलती है क्योंकि यहाँ पे डिजिटल डिस्प्ले होता है, सो वी गेट डायरेक्ट रीडिंग फॉर दैट वॉट एवर थिंग वी आर मेजरिंग, राइट. नाउ दिस इज़ ऑल्सो अ वेइंग बैलेंस, इसको भी वेइंग बैलेंस बोलते हैं, ठीक है. ये जो बैलेंस है ये यूजुअली ग्राम में होता है. क्यों? क्योंकि अगर आप देखो तो यहाँ पे कोई वॉल्स नहीं है, इसमें वॉल्स है, ये ढका हुआ है. ये क्यों ढका हुआ है? क्योंकि हमें माइक्रोग्राम में मेजरमेंट चाहिए. हमें अगर बाहर से ज़रा सी भी हवा भी आएगी तो मेजरमेंट हिल सकता है, और इसलिए ये जो हम इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं वेइंग बैलेंस, यहाँ पे थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा तो चलेगा, हमें एक राउंड फिगर चाहिए. पर यहाँ पे माइक्रो में कुछ भी थोड़ा आगे पीछे हुआ तो नहीं चलेगा, एंड देयरफॉर दिस हैज़ वॉल सो दैट इवन द एयर डज नॉट अफेक्ट द मेजरमेंट. यहाँ पे एयर शायद मेजरमेंट अफेक्ट करेगा, बट दैट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट समटाइम्स व्हेन वी आर डूइंग एनालिटिकल थिंग्स, राइट. या सो दैट इज़ इट अबाउट वेइंग बैलेंस. मतलब मीडिया बनाने के लिए हमें जो भी चीज़ मेजर करनी है वो सब हम वेइंग बैलेंस में करते हैं. अभी नेक्स्ट जो इंस्ट्रूमेंट है दैट इज़ अबाउट माइक्रोवेव ओवन. सो दिस इज़ नॉट अ न्यू टर्म फॉर यू पीपल, आप लोगों को सबको पता है माइक्रोवेव ओवन क्या होता है. इनफैक्ट मैनी ऑफ यू और मे बी ऑलमोस्ट ऑल ऑफ यू माइट बी हैविंग माइक्रोवेव ओवन एट योर होम, राइट. बट इन टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी वी आर यूजिंग माइक्रोवेव ओवन फॉर मीडिया स्टेरिलाइजेशन, मे बी फॉर मीडिया प्रिपरेशन एंड फॉर क्विक मिक्सिंग ऑफ मीडिया, ठीक है. घर में हम जो माइक्रोवेव ओवन यूज़ करते हैं सेम एग्जैक्टली वैसा ही माइक्रोवेव ओवन लैब में भी यूज़ होता है, बट यहाँ पे पर्पस थोड़ा अलग है. माइक्रोवेव ओवन में हम घर में बहुत कुछ बनाते हैं, पर यहाँ पे हम मेनली माइक्रोवेव ओवन किसके लिए यूज़ करते हैं? मे बी मीडिया स्टेरिलाइजेशन के लिए, दो नॉट ऑलवेज, अक्सर नहीं, ऐसा नहीं है कि हमेशा स्टेरिलाइजेशन माइक्रोवेव ओवन में करते हैं, बट समटाइम्स माइक्रोवेव ओवन इज़ यूज्ड फॉर मीडिया स्टेरिलाइजेशन, देन फॉर मीडिया प्रिपरेशन. अभी मीडिया प्रिपरेशन में क्या होता है कि हम जो भी हमने केमिकल्स मेजर किए वो सारे केमिकल्स हमको वाटर सॉल्यूशन में डालना होता है और फिर उसको मिक्स करना होता है, तो हमारा मीडिया प्रिपेयर होता है. पर ये स्टेप जब हम गैस के ऊपर या तो हॉट प्लेट के ऊपर करते हैं तो बहुत लंबा टाइम लगता है, और इसलिए माइक्रोवेव ओवन यूज़ होता है, बिकॉज़ वी नो कि जो चीज़ हम गैस में करते हैं वो जितना टाइम लेता है उससे हाफ टाइम में वो चीज़ माइक्रोवेव ओवन में हो जाती है, राइट. सो द टाइम टेकन बाय गैस और हॉट प्लेट टू प्रिपेयर अ मीडिया इज़ मोर देन द टाइम टेकन बाय माइक्रोवेव ओवन. एंड सो द मेन थिंग, मेन पॉइंट टू यूज़ माइक्रोवेव ओवन इज़ टू रिड्यूस द टाइम ऑफ मीडिया प्रिपरेशन. दिस इज़ अ गुड थिंग दैट माइक्रोवेव ओवन हैज़ बीन नाउ यूज इन लेबोरेटरीज, बट देर वॉज अ टाइम वेन देर वर नो माइक्रोवेव ओवन. सो जब माइक्रोवेव ओवन नहीं थे तभी भी मीडिया तो बनाया जाता था, बट इट यूज़ टू टेक अ होल डे, राइट. बट बिकॉज ऑफ माइक्रोवेव ओवन द टाइम हैज़ रिड्यूस्ड, एंड देर फॉर द मीडिया प्रिपरेशन प्रोसेस इज़ नाउ वेरी इजी. इट टेक्स ऑलमोस्ट लाइक हाफ एन आवर और सो, समटाइम्स मे बी 15 मिनट्स ऑल्सो. सो दैट इज़ द मेन पर्पज़ ऑफ माइक्रोवेव ओवन. सो दिस इज़ यूज फॉर क्विक मिक्सिंग ऑफ मीडिया. तो जो भी मीडिया में मैंने कंटेंट्स डाले, जो भी केमिकल्स डाला,
वो सब मिक्स हो जाए फटाफट, राइट? फॉर दैट क्विक प्रोसेस वी आर यूजिंग माइक्रोवेव ओवन. सो दिस इज क्विक एंड ईजी वे ऑफ मीडिया प्रिपरेशन. तो क्विकली और जल्दी मीडिया प्रिपेयर करना हो तो माइक्रोवेव ओवन में हम मीडिया प्रिपेयर करते हैं, ठीक है? सो दिस इज़ द सेम सेटिंग्स जो सेटिंग्स आप घर पे देते हो. फॉर एग्जांपल मुझे पानी गर्म करना है तो मैं आई थिंक आई विल गिव नॉट मोर देन 2 or 3 minutes. सो इन दैट मच टाइम मीडिया विल ऑल्सो गेट प्रिपेयर्ड. सो बीच बीच में मुझे मिक्सिंग करना पड़ेगा मीडिया को बाहर निकाल के, बट इट वॉन्ट टेक मोर देन 10 to 15 minutes फॉर द मीडिया टू प्रिपेयर इन ओवन. पर यही चीज़ अगर हम गैस में करने जाते तो इट वुड हैव टेकन मोर टाइम. सो दिस इज़ अ टाइम सेविंग प्रोसेस ऑफ मीडिया प्रिपरेशन, राइट? सो आई थिंक आई डोंट नीड टू से मोर अबाउट इट. वी ऑल यूज माइक्रोवेव ओवन, सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स. सो नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट एंड अ वेरी इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट, दिस इज पीएच मीटर. सो पीएच मीटर एज द नेम सजेस्ट इज़ अ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट दैट मेजर्स हाइड्रोजन आयन एक्टिविटी इन वाटर बेस्ड सॉल्यूशंस. और इन सिंपल टर्म पीएच मीटर इज़ एन इंस्ट्रूमेंट दैट मेजर्स पीएच ऑफ अ सॉल्यूशन. जब मुझे किसी भी सॉल्यूशन का पीएच मेजर करना है तो आई विल यूज पीएच मीटर, राइट? सो व्हाट इज, सो देन वी नीड टू नो दैट व्हाट इज पीएच, राइट? सो पीएच इज नथिंग बट हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन. एक सॉल्यूशन में कितना हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन है वो ही बताता है कि उस सॉल्यूशन का पीएच क्या है, ठीक है? सो लैबोरेटरीज़ में इस तरीके से पीएच मीटर यूज़ होता है. अगर आप देखो तो ये डिजिटल डिस्प्ले है जहाँ पे आपको पीएच का मेजरमेंट बताता है, ठीक है? यहाँ पे केबल अटैच्ड है और ये केबल जो है इसमें यहाँ पे हमें एक पेन जैसा स्ट्रक्चर जो दिख रहा है इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोड, ठीक है? इलेक्ट्रोड जो है यहाँ पे दो तरह के यूज़ होते हैं, वो हम देखते हैं अभी आगे, बट आई एम जस्ट शोइंग यू द नॉर्मल सेटअप. दिस इज़ द डिस्प्ले बोर्ड जहाँ पे डिस्प्ले होता है कि कितना पीएच है सॉल्यूशन का. ये जो बीकर में आपको दिख रहा है ये सॉल्यूशन है जिसका मुझे पीएच चेक करना है, ठीक है? तो क्या करते हैं कि जो केबल है इसमें ये पेन जैसा जो स्ट्रक्चर है दिस इज़ एन इलेक्ट्रोड. इलेक्ट्रोड को हम सॉल्यूशन में डिप करते हैं तो हमें पीएच मिलता है. अलग अलग बहुत सारे मॉडल्स आते हैं पीएच मीटर के, ये एक मॉडल है, उसी तरह ये भी एक मॉडल है, ठीक है? तो सेम वे ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये डिजिटल डिस्प्ले है, केबल जाता है उसमें से और ये जो है ये इलेक्ट्रोड है, ठीक है? अभी ये इलेक्ट्रोड में हमें नीचे यहाँ पे ये एक बॉटल दिख रही है. सो दिस बॉटल इज़ अ बॉटल विथ सम सॉल्यूशन, मे बी वाटर, क्योंकि इलेक्ट्रोड को हमेशा जब यूज़ में नहीं होता तो हमें उसे वाटर में डिप करके रखना पड़ता है ताकि इलेक्ट्रोड ख़राब ना हो जाए, ठीक है? क्योंकि इलेक्ट्रोड ड्राई रहेगा तो वो ख़राब हो जाएगा, तो इलेक्ट्रोड को सॉल्यूशन में डिप करके रखते हैं जब भी हम पीएच मीटर को यूज़ नहीं करते तब, राइट? सो एज आई टोल्ड पीएच मीटर इज समथिंग दैट मेजर्स हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन, राइट? अब हमें पीएच की ज़रूरत कहाँ आती है पीएच मीटर की? जैसे हमने देखा पहले कि हर प्लांट एक्सप्लांट को ग्रो करने के लिए मीडिया चाहिए, न्यूट्रिशन मीडियम चाहिए, पर वो जो मीडियम है इट हैज़ टू हैव अ स्पेसिफिक पीएच. जो भी हम मीडियम यूज़ करते हैं उसको हमें एक स्पेसिफिक पीएच पे सेट करना पड़ता है इन विच द कल्चर ग्रोज. क्योंकि अगर पीएच उस प्लांट के लिए ग्रोथ हो सके उस लायक नहीं होगा तो प्लांट ग्रो नहीं होगा, भले आपका मीडिया जो है वो प्रॉपर है. तो द पीएच ऑफ द मीडिया हैज़ टू बी सेट,
right? Because every media has a specific pH, and that specific pH is required for the growth of the plant. So pH meter helps to adjust the pH of media and solution. अगर जो भी media और solution है जिसमें मुझे अपना plant grow करना है, तो उसका media, उस media का pH adjust करने के लिए pH meter को use करते हैं. Now as I told, pH meter में electrodes होते हैं. तो electrode जो है, दो electrode होते हैं. एक होता है a glass electrode और एक होता है reference electrode. तो दो तरह के electrodes use होते हैं. Glass electrode is used for measuring pH. जो भी solution का pH मुझे measure करना है, उसका pH measure करने के लिए glass electrode use होता है. So glass electrode क्या करता है कि solution में जो hydrogen ion concentration है उसको sense करता है, राइट? वो पता लगा सकता है कि हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन क्या है. और रेफरेंस इलेक्ट्रोड क्या होता है, इट हैज़ अ कॉन्स्टेंट एच प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है? रेफरेंस इलेक्ट्रोड का क्या काम होता है, एज द नेम सजेस्ट, रेफरेंस मतलब जब हम कोई चीज़ रेफर करते हैं तो उसको हम बोलेंगे, इन हियर इन पीएच मीटर वी विल कॉल इट एज रेफरेंस इलेक्ट्रोड. तो रेफरेंस इलेक्ट्रोड इज़ फॉर कंपैरिजन. हमें यहाँ पे जो पीएच, जो हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन मिलेगा ग्लास इलेक्ट्रोड से, उसके साथ हम रेफरेंस इलेक्ट्रोड को का जो हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन है उसके साथ कंपेयर करेंगे, तो हमको पता चलेगा कि उस सॉल्यूशन का पीएच क्या है, ठीक है? क्यों? क्योंकि रेफरेंस इलेक्ट्रोड में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो कांस्टेंट होता है. फॉर एग्जांपल, हो सकता है किसी पीएच में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन जो है वो 10 कांस्टेंट है, ठीक है? 10 हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन है, पर मैं जब मेजर करूँगी तो सॉल्यूशन का पीएच, सॉल्यूशन का हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन ज़रूरी नहीं है कि 10 होगा, 9 भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है, 7 भी हो सकता है. सो ये वेरी करेगा, बट ये हमेशा कांस्टेंट रहता है, ठीक है? तो इसको हम यूज़ करते हैं इसका पीएच डिटेक्ट करने के लिए, ठीक है? हम समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड में कि किस तरीके से ये होता है, बट अभी ये याद रखो कि इलेक्ट्रोड जो है दो तरह के होते हैं, ग्लास इलेक्ट्रोड और रेफरेंस इलेक्ट्रोड. तो ग्लास इलेक्ट्रोड जो है वो पीएच मेजरमेंट के लिए होता है, सॉल्यूशन का जो भी पीएच है वो मेजर करने के लिए. और रेफरेंस इलेक्ट्रोड जो है वो यूज़ होता है कंपैरिजन के लिए, क्योंकि रेफरेंस इलेक्ट्रोड में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो कांस्टेंट होता है. सो नाउ सी व्हाट हैपेंस इज व्हेन इलेक्ट्रोड इज इमर्स्ड इन टेस्ट सॉल्यूशन. अब जब भी हम उस इलेक्ट्रोड को टेस्ट सॉल्यूशन में इमर्स करेंगे, तो ग्लास बल्ब सेंसेस द एच प्लस आयन एस मिलीवोल्ट. सो एज आई टोल्ड, पीएच मीटर में इलेक्ट्रोड होता है. इलेक्ट्रोड को हम टेस्ट सॉल्यूशन में इमर्स करेंगे. टेस्ट सॉल्यूशन मतलब हमारा मीडिया जिसका पीएच हमें सेट करना है. तो उस इलेक्ट्रोड को पीएच सॉल्यूशन में डालेंगे तो क्या होगा कि ग्लास बल्ब जो है, इलेक्ट्रोड के नीचे एक ग्लास बल्ब होता है जो सेंस करता है एच प्लस आयन को एज मिलीवोल्ट. तो वो एच प्लस आयन को सेंस करेगा. अभी बल्ब जो होता है, इलेक्ट्रोड जो होता है, उसके आसपास इलेक्ट्रोलाइट होता है, मतलब उसका इंटरनल सॉल्यूशन. अब ये इंटरनल सॉल्यूशन क्या करता है, बल्ब ने जो H प्लस आयन लिया उसको पिकअप करेगा सिग्नल, और ग्लास बल्ब का जो सिग्नल है वो पहुंचाएगा इंटरनल सॉल्यूशन तक. और इंटरनल सॉल्यूशन जो है वो सिग्नल पास करेगा इंटरनल इलेक्ट्रोड में, जहां पे AgCl वायर है. इंटरनल इलेक्ट्रोड क्या है, एक्चुअली इट इज़ सिल्वर और सिल्वर क्लोराइड वायर, एंड द वायर passes दैट सिग्नल टू द केबल ऑफ द मीटर, और वो सिग्नल मीटर के केबल तक जाएगा और वो हमें
रीडिंग का डिस्प्ले देगा। ठीक है, आई नो ये अभी आपको टफ लग रहा है, बट वी विल अंडरस्टैंड दिस विद दिस एग्जाम्पल। ये जो है ये इलेक्ट्रोड है, ठीक है, जो पीएच मीटर में यूज़ होता है। अब पहले क्या होता था कि दोनों इलेक्ट्रोड्स अलग आते थे, पर अब एक ही इंस्ट्रूमेंट के अंदर दोनों इलेक्ट्रोड को फिट किया जाता है। सो हमारे दो इलेक्ट्रोड्स हैं, एक ग्लास इलेक्ट्रोड और एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड। सो ये जो है दिस इज अ रेफरेंस इलेक्ट्रोड, ये जो आपको सिल्वर दिख रहा है दिस इज अ रेफरेंस इलेक्ट्रोड, राइट। अभी ये जो है दिस इज अ मेजरिंग इलेक्ट्रोड, मतलब आपका ग्लास इलेक्ट्रोड। ठीक है, तो द पॉइंट टू अंडरस्टैंड इज के दो इलेक्ट्रोड है इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर, एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड है और एक मेजरिंग इलेक्ट्रोड है, मतलब एक ग्लास इलेक्ट्रोड है। अभी ये जो इलेक्ट्रोड है और ये इलेक्ट्रोड है, दोनों इलेक्ट्रोड सिल्वर वायर से ही बना होता है। बोथ ऑफ दिस इलेक्ट्रोड्स आर मेड अप ऑफ सिल्वर वायर। रेफरेंस इलेक्ट्रोड इज ऑल्सो मेड अप ऑफ सिल्वर वायर एंड दिस द मेजरिंग इलेक्ट्रोड और द ग्लास इलेक्ट्रोड इज ऑल्सो मेड अप ऑफ सिल्वर वायर। तो इलेक्ट्रोड का कंटेंट मतलब बना तो एक ही चीज़ से है, बट ये दोनों अलग है। ठीक है, नाउ दिस इज रेफरेंस इलेक्ट्रोड इंटरनल सॉल्यूशन, मतलब कि इलेक्ट्रोलाइट। अब ये जो है, ये जो ब्लू आपको दिख रहा है, ये है रेफरेंस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोलाइट, मतलब इंटरनल सॉल्यूशन। ठीक है, और ये जो आपको डार्क ब्लू दिख रहा है दिस इज ग्लास इलेक्ट्रोड इंटरनल सॉल्यूशन, मतलब इलेक्ट्रोलाइट। तो हर एक इलेक्ट्रोड का अपना इलेक्ट्रोलाइट होगा, इंटरनल सॉल्यूशन होगा। तो ये जो ब्लू आपको दिख रहा है वो ग्लास इलेक्ट्रोड का इंटरनल सॉल्यूशन है। इंटरनल सॉल्यूशन यूजुअली KCl या AgCl का होता है, राइट। तो इंटरनल सॉल्यूशन यहाँ पे AgCl का है और यहाँ पे इलेक्ट्रोड जो है वो सिल्वर वायर है। सिमिलरली रेफरेंस में भी ऐसा ही होगा कि इलेक्ट्रोड जो है वो सिल्वर वायर है और इलेक्ट्रोलाइट जो है वो KCl या AgCl सॉल्यूशन है। ठीक है, नाउ दिस इज द ग्लास बल्ब। जो ग्लास बल्ब की हम बात कर रहे हैं वो ये है, ये जो नीचे ऐसा सेमी सर्कुलर स्ट्रक्चर है दिस इज अ ग्लास बल्ब, राइट। एंड सो या सो अब आई थिंक अब आप इस चीज़ को रिलेट कर पाओगे। और ये जो इलेक्ट्रोड होता है यहाँ पे केबल से अटैच्ड होता है पीएच मीटर के साथ, केबल नहीं ड्रॉ किया है बट यू कैन अंडरस्टैंड। ठीक है, अब क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल मैं इस फॉर एग्जाम्पल आई डिप दिस इलेक्ट्रोड इन अ टेस्ट सॉल्यूशन इन अ मीडिया, राइट। सो व्हाट विल हैपन, इलेक्ट्रोड इज इमर्स्ड इन टेस्ट सॉल्यूशन, सो व्हाट विल हैपन, ग्लास बल्ब सेंसेस द एच प्लस आयन। अब ये जो ग्लास बल्ब है ये क्योंकि सॉल्यूशन के अंदर है तो वो एच प्लस आयन को सेंस करेगा, ठीक है, एंड द इलेक्ट्रोलाइट और इंटरनल सॉल्यूशन पिक्स अप द सिग्नल फ्रॉम द ग्लास बल्ब। अब ग्लास बल्ब ने जो सिग्नल लिया है, ठीक है, वो सिग्नल पास ऑन होगा इलेक्ट्रोलाइट को, तो ये इलेक्ट्रोलाइट है। ठीक है, ये इंटरनल सॉल्यूशन वो सिग्नल ले लेगा एंड देन द सिग्नल पासेस टू द इंटरनल इलेक्ट्रोड। अब ये इंटरनल इलेक्ट्रोलाइट जो है वो पास करेगा सिग्नल इस इलेक्ट्रोड को, ठीक है, और ये इलेक्ट्रोड जो है इंटरनल इलेक्ट्रोड जो है दिस पासिस दैट सिग्नल टू द केबल ऑफ द मीटर। अब ये डायरेक्टली केबल के साथ जुड़ा हुआ है तो वो केबल में जाएगा और उसकी वजह से हमें डिस्प्ले में रीडिंग मिलेगा। ठीक है, ये तो है टेक्निकल पार्ट, राइट। बट अब इसका क्या काम है, ये जो है ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड है, इसने क्या काम किया। सो रेफरेंस इलेक्ट्रोड यूज्ड टू मेजर द पोटेंशियल डिफरेंस। रेफरेंस इलेक्ट्रोड को हम क्यों यूज़ करते हैं, इससे हमें पोटेंशियल डिफरेंस पता चलता है, बिकॉज द कॉन्सेंट्रेशन
इन दिस रिमेन्स कॉन्स्टेंट, क्योंकि रेफरेंस इलेक्ट्रोड का मैंने पहले भी बताया हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन जो होता है वो कॉन्स्टेंट होता है. सो द रेफरेंस इलेक्ट्रोड विल हैव हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन एज कॉन्स्टेंट, राइट, एंड देयरफॉर दिस इज यूज टू मेजर द पोटेंशियल डिफरेंस. जो मीडिया होगा उसका कॉन्सेंट्रेशन जो होता है उसको कंपेयर करने के लिए हम रेफरेंस इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं. सो दिस विल गिव अस अ पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन रेफरेंस एंड ग्लास इलेक्ट्रोड, राइट, एंड दिस गिव्स अस द पीएच. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दिस विथ एन एग्जांपल. जैसे मैंने कोई सॉल्यूशन या मीडिया यूज़ किया, मैंने इस ग्लास बल्ब को उस मीडिया में डाला, तो मुझे रिजल्ट मिल रहा है कि सॉल्यूशन का जो हाइड्रोजन आयन है वो ज़्यादा है. किसकी कंपैरिजन में? रेफरेंस इलेक्ट्रोड की कंपैरिजन में. लेट अस अंडरस्टैंड विथ नंबर्स. जैसे कि रेफरेंस इलेक्ट्रोड का कॉन्सेंट्रेशन, हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन 10 है, ठीक है, और ये कॉन्स्टेंट है, ये 10 ही रहेगा हमेशा, ठीक है. तो मैंने जो सॉल्यूशन टेस्ट किया मुझे तो उसमें हाइड्रोजन आयन मिल रहा है 12. इसका मतलब क्या हुआ कि रेफरेंस में हाइड्रोजन आयन कम है और सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है. सो यू कैन रिलेट दैट व्हेन हाइड्रोजन आयन इज मोर सो द पीएच ऑफ द टेस्ट सॉल्यूशन विल बी एसिडिक. अगर हाइड्रोजन आयन ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली पीएच सॉल्यूशन का एसिडिक होगा, क्योंकि रेफरेंस इलेक्ट्रोड में तो 10 है पर एक्चुअल सॉल्यूशन जिसका हम मेजर कर रहे हैं उसमें हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है, ठीक है. तो ये कंपैरिजन हो गया, तो इसमें ज़्यादा है तो इसलिए इसका पीएच जो है वो एसिडिक आएगा, ठीक है. अब फॉर एग्जांपल मेरे रेफरेंस इलेक्ट्रोड में तो पीएच सॉरी हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन कॉन्स्टेंट है, मतलब 10 है, ठीक है, पर सॉल्यूशन का भी मुझे 10 मिल रहा है, तो सॉल्यूशन में भी हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन जो है वो 10 ही सेंस हुआ. तो इसका मतलब क्या हुआ कि पीएच न्यूट्रल है क्योंकि दोनों में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन सेम है, ठीक है. और एंड थर्ड पॉइंट इज कि जो मैं सॉल्यूशन मेजर कर रही हूँ उसमें हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन कम है इन कंपैरिजन टू रेफरेंस इलेक्ट्रोड विच हैज़ मोर हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन, राइट. सो एज यूजुअल रेफरेंस इलेक्ट्रोड में आई हैव हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन 10, तो मेरे रेफरेंस इलेक्ट्रोड में 10 है, पर मेरे सॉल्यूशन को जिसको मैंने मेजर किया इन दैट सॉल्यूशन आई हैव हाइड्रोजन आयन से फॉर एग्जांपल 8. सो दैट मीन्स के इसकी कंपैरिजन में इसमें हाइड्रोजन आयन कम है, और जब हाइड्रोजन आयन कम होता है उसका मतलब ये है कि हाइड्रोक्सिल यानी कि OH- माइनस आयन ज़्यादा है. सो दैट विल मीन दैट द पीएच इज बेसिक, एंड दिस इज हाउ रेफरेंस इलेक्ट्रोड इज यूज्ड फॉर कंपैरिजन, क्योंकि रेफरेंस में हमेशा हाइड्रोजन आयन कॉन्स्टेंट रहेगा, जो चेंज होगा वो सॉल्यूशन का चेंज होगा, ठीक है. सो फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने देखा अगर रेफरेंस की कंपैरिजन में सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है सो दैट विल बी एसिडिक. इन कंपैरिजन टू रेफरेंस इफ सॉल्यूशन इज हैविंग द सेम हाइड्रोजन आयन देन इट वुड बी न्यूट्रल, एंड इन कंपैरिजन टू रेफरेंस इफ सॉल्यूशन विल हैव लेस हाइड्रोजन आयन देन इट वुड बी बेसिक. या सो आई होप दैट दिस इज क्लियर विथ यू, बट इन केस इफ यू हैव एनी डाउट अबाउट पीएच मीटर देन यू कैन आस्क मी, राइट. या सो नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, दिस इज अबाउट हॉट प्लेट. सो दिस इज इजी टू अंडरस्टैंड. हॉट प्लेट्स कितनी बार हमारे घर पे भी जो गैस होता है वो स्ट्रेट सरफेस वाला होता है, तो इसको बोलते हैं हॉट प्लेट, राइट. सो इजी टू यूज फ्लैट सरफेस विथ हीटिंग एलिमेंट्स. सो दिस इज़ अ फ्लैट सरफेस बट दिस इज़ अ हीटिंग एलिमेंट. मुझे कोई भी चीज़ गर्म करनी है, कोई सॉल्यूशन को गर्म करना है, तो उसके लिए आई विल यूज़ हॉट प्लेट. दिस इज़ यूज्ड टू हीट सैम्पल्स एंड फॉर हॉट वाटर बाथ्स.
तो कितनी बार टेस्ट ट्यूब्स को भी गर्म करना होता है, तो टेस्ट ट्यूब को गर्म करने के लिए उसको बीकर में डाल के रखते हैं, बीकर में पानी भर के, तो उसको हॉट वाटर बाथ बोलते हैं। तो सैंपल्स को हीट करना हो या फिर हॉट वाटर बाथ्स करना हो तो हॉट प्लेट को यूज़ करते हैं। देन सरफेसेज आर यूजुअली एल्यूमिनियम और सिरामिक। अब ये जो सरफेस होता है ये यूजुअली एल्यूमिनियम या तो सिरामिक का होता है, एंड दीज हैव डिजिटल रीड आउट। तो अभी जो लेटेस्ट है उसमें डिजिटल रीड आउट्स होते हैं, बट पहले वाले जो थे उसमें डिजिटल रीड आउट्स नहीं था, आपको बस अंदाजे से निकाल देना होता है अगर बॉयल हो गया है तो। ऑल्सो सम हैव एडजस्टमेंट नॉब्स फॉर टेम्परेचर कंट्रोल। तो कुछ कुछ में इस तरीके से नॉब्स होते हैं ताकि आप टेम्परेचर को कंट्रोल कर सको। वेयर एज सम हैव बिल्ट इन सेफ्टी फीचर दैट ऑटोमेटिकली शट ऑफ। और कुछ में ऑटोमेटिक फीचर होता है कि अगर टेम्परेचर रिक्वायर्ड टेम्परेचर तक पहुंच गया है तो वो अपने आप सिस्टम बंद हो जाएगा, राइट? सो दैट इज़ कॉल्ड ऑटोमेटिक शट ऑफ, राइट? सो दिस इज़ हॉट प्लेट। हॉट प्लेट्स ऑल्सो देर आर मेनी अदर मॉडल्स, दीज आर मेनली यूज टू हीट द सैम्पल्स एंड फॉर हॉट वाटर बाथ्स। कमिंग टू द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट विच इज़ कॉल्ड लेमिनार एयर फ्लो हुड, राइट? सो दिस इज़ LAF, लेमिनार एयर फ्लो हुड, राइट? ये बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी का, क्योंकि ये एक तरह का वर्किंग बेंच है, राइट? दिस प्रोवाइड्स क्लीन फिल्टर्ड एयर। लेमिनार एयर फ्लो का मेन काम क्या होता है कि ये हमको क्लीन एयर देता है, मतलब कि स्टराइल एयर देता है, ऐसा एयर जिसमें कोई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं है। सो दैट टाइप ऑफ एयर इज प्रोवाइडेड बाय लेमिनार एयर फ्लो हुड। दिस इज अ वर्किंग टेबल फॉर एसेप्टिक ऑपरेशंस। तो एसेप्टिक ऑपरेशंस करने हो तो उसके लिए ये वर्किंग टेबल है, मतलब कि ये एक ऐसा टेबल है जहाँ पे बैठ के मैं सारा ट्रांसफ़र का काम करूँगी, राइट? फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने कोई एक्सप्लांट लिया, मैंने मीडिया बना दिया, अब उस एक्सप्लांट को मीडिया पे ट्रांसफ़र करने का जो काम है वो मैं यहाँ इस डेस्क पे करूँगी, राइट? सो दिस इज़ अ वर्किंग टेबल, और वी कैन ऑल्सो कॉल इट एज द ऑपरेशन थिएटर। ये मेन जगह है जहाँ पे बैठ के सारा प्लांट को ट्रांसफ़र करने का काम, ऑर्गन को ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। दिस इज़ द प्लेस वेयर ऑल द ट्रांसफ़र एक्टिविटीज़ ऑफ द एक्सप्लांट इन टू द न्यूट्रिशन मीडियम इज़ डन, राइट? सो दिस इज़ द वर्किंग टेबल और द ऑपरेशन टेबल। नाउ द थिंग टू अंडरस्टैंड इज दैट लेमिनार एयर फ्लो हुड हैज़ स्पेशल फिल्टर्स। इसमें स्पेशल फिल्टर्स होते हैं विच इज़ कॉल्ड एज हैपा फिल्टर्स, राइट? द फुल फॉर्म ऑफ हैपा इज़ हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर फिल्टर्स। ऐसे फिल्टर्स जिसमें ऐसी एफिशिएंसी है कि वो इवन बैक्टीरिया और फंजाई को भी, उनके स्पोर्स भी उसमें से पास नहीं हो सकते, राइट? सो दिस अलाउज एयर टू पास थ्रू बट रिटेन्स ऑल द अदर पार्टिकल्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ये जो आप देख रहे हो ये वाला पार्ट, दिस इज़ द फिल्टर। यहाँ से हवा आती है तो हवा आएगी बट वो पार्टिकल्स, डस्ट पार्टिकल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स को अंदर नहीं आने देगा। फिल्टर के वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स और डस्ट पार्टिकल्स जो भी है दीज विल स्टॉप, राइट? लाइकवाइज दिस इज़ ऑल्सो एन LAF। ये छोटा LAF है, दिस इज़ क्वाइट बिग एंड दिस इज़ द फिल्टर, राइट? सो द पोर साइज ऑफ द फिल्टर, फिल्टर में जो पोर्स होते हैं उसकी साइज़ होती है 0.3 माइक्रोमीटर, ठीक है? मतलब बहुत छोटे पोर्स होते हैं, एंड देयरफॉर इट हैज़ 99.99% एफिशिएंसी। मतलब इतना एफिशिएंट है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को वो आने ही नहीं देगा, जिसकी वजह से वर्किंग टेबल जो है ये एसेप्टिक रहेगा, तो कोई कंटामिनेशन नहीं आएगा। एयर ब्लोन बाय ब्लोअर इज पास थ्रू द फिल्टर्स। एक ब्लोअर होता है जो एयर को ब्लो करता है, जिस और फिर वो फिल्टर में से
पास होता है. दस अ पॉजिटिव प्रेशर ऑफ एयर इज मेंटेन फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड. तो ब्लोअर का काम क्या है कि बाहर से हवा को लेकर अंदर पास करता है, तो आउटसाइड से इनसाइड हवा आती है, तो इसको बोलते हैं पॉजिटिव प्रेशर. अब ये जो है फिगर है आपको समझाने के लिए, ये जो है दिस इज़ ब्लोअर, राइट. तो ब्लोअर में से हवा वो बाहर से, ये बाहर से हवा लेता है ब्लोअर अंदर, और अंदर से फिर ऐसे जाके हवा इस तरफ इनसाइड की तरफ आती है, ठीक है. सो दिस इज़ द सर्कुलेशन ऑफ एयर, राइट. तो ये जो हवा घुस रही है दिस इज़ कंटामिनेटेड, पर ये कंटामिनेटेड हवा हेपा फिल्टर में से पास होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो हवा आ रही है दिस इज़ स्टेराइल एयर, दिस इज़ क्लीन एयर विथ नो माइक्रो ऑर्गेनिज्म और नो डस्ट, राइट. सो आई होप दिस इज़ क्लियर विथ यू. द टॉप ऑफ द चैम्बर इज़ इक्विप्ड विथ यूवी लाइट. ओके, दिस इज़ ऑल्सो एन इम्पॉर्टेंट पॉइंट. यहाँ पे ऊपर यूवी लाइट होता है. यूवी लाइट किस लिए होता है? दिस इज़ यूजुअली स्विच्ड ऑन फॉर 20 मिनट्स प्रायरली. जब भी हमें LAF यूज़ करना है, बिफोर दैट दिस यूवी लाइट हैज़ टू बी स्विच्ड ऑन फॉर 20 मिनट्स, बिकॉज यूवी लाइट क्या करता है कि जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो यूवी लाइट में कभी भी सर्वाइव नहीं करेंगे. तो अगर पहले से कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म पड़े हैं तो दोज विल बी किल्ड, राइट. सो वी हैव टू स्विच ऑन द यूवी लाइट फॉर 20 मिनट्स प्रायर टू वर्क. काम करने से पहले 20 मिनट पहले वी हैव टू स्विच ऑन द यूवी लाइट. दैट विल किल द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऑलरेडी प्रेजेंट, एंड देन वी कैन स्टार्ट द ब्लोअर, एंड देन स्टराइल एयर कैन बी पास्ड. तो द सर्फेस इज़ टू बी क्लीन विथ स्पिरिट और एल्कोहल. अब ये आपका वर्किंग डेस्क है, तो इसको हमेशा काम करने से पहले एल्कोहल से क्लीन करना है, बिकॉज इसको आप क्लीन करोगे तो अगर कुछ भी कंटामिनेशन है तो वो साफ हो जाएगा. थ्री स्विच्ड, ओके दिस इज़ लाइक अ मिस्टेक इन राइटिंग. देर आर थ्री स्विचेस ऑन द आउटसाइड. यहाँ बाहर की तरफ तीन स्विच होते हैं. एक होता है यूवी लाइट का, एक होता है मोटर का, और एक होता है नॉर्मल लाइट का. तो यूवी लाइट तो मैंने बताया हमें 20 मिनट्स पहले ऑन करना है, ताकि अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो वो किल हो जाए. मोटर मतलब कि जिससे ब्लोअर चलता है, ब्लोअर वर्क्स विद अ मोटर. सो सेकेंड स्विच इज़ फॉर द मोटर, एंड द थर्ड स्विच इज़ फॉर द नॉर्मल लाइट. नॉर्मल लाइट इज़ ऑल्सो नीडेड, जिसमें हम बैठ के काम कर सके ताकि लाइट अच्छे से पड़े. सो वी हैव थ्री स्विचेस लाइक दैट, एंड सेवरल मॉडल्स आर अवेलेबल. ऑब्वियसली LAF भी बहुत सारी कंपनीज बनाती है, तो बहुत सारे मॉडल्स मार्केट में है. एंड यूजुअली दिस इज़ प्रेजेंट इन ट्रांसफ़र एरिया. तो अगर आपको याद हो तो हमने स्टार्टिंग में बात किया था, वी हैड जस्ट टॉक्ड इन द स्टार्टिंग दैट इन द प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी देर आर वेरियस एरियाज, राइट. सो वन सच एरिया इज़ ट्रांसफ़र एरिया. तो ऐसा एक एरिया जो है वो है ट्रांसफ़र एरिया. सो LAF में हम क्या करते हैं, इन LAF वी परफॉर्म द एक्टिविटी ऑफ ट्रांसफरिंग द एक्सप्लांट इन टू द न्यूट्रिशन मीडियम, एंड देयरफॉर दिस LAF इज ऑलवेज प्लेस्ड इन ट्रांसफ़र एरिया. सम लार्ज लेबोरेटरीज हैव स्टेराइल रूम्स लॉन्ग विथ LAF. सो देर आर मैनी लेबोरेटरीज जो काफ़ी बड़ी होती है, तो दे हैव देयर ओन कम्प्लीट रूम दैट हैज़ ओनली LAF प्रेजेंट इन इट, सो दैट कंटामिनेशन इज मिनिमम. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट, दिस इज द डिस्टिलेशन यूनिट. सो फॉर दैट यू फर्स्ट ऑफ ऑल नीड टू नो दैट वॉट इज डिस्टिलेशन. डिस्टिलेशन इज बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन ऑफ अ कॉम्पोनेंट इन अ लिक्विड मिक्सचर. तो डिस्टिलेशन क्या होता है, कोई भी लिक्विड मिक्सचर है वो पहले बॉयल हुआ एंड देन कंडेंस हुआ, मतलब ठंडा हुआ, तो उसको हम डिस्टिलेशन बोलते हैं. सो इन लेबोरेटरी देर इज़ ऑलवेज अ डिस्टिलेशन यूनिट प्रेजेंट. सो दिस इज़ वन सेटअप ऑफ डिस्टिलेशन यूनिट, एंड दिस इज़ अनदर सेटअप. ये दो तरह के डिस्टिलर अक्सर होते हैं, राइट. सो इट इज़ अ सेपरेशन टेक्निक
विच हेल्प्स इन सेपरेटिंग कॉम्पोनेंट फ्रॉम द मिक्सचर। तो मेनली ये जो है ये एक सेपरेशन टेक्निक है। सेपरेशन टेक्निक इसलिए क्योंकि हम जो भी चीज़ इसमें डालेंगे तो उसका कंपोनेंट, उसके जो भी अलग अलग कंपोनेंट्स हैं उसको अलग करने का काम करता है डिस्टिलेशन यूनिट। सो दिस इज़ यूज्ड फॉर सेपरेशन ऑफ प्लांट एक्सट्रैक्ट्स। प्लांट में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, उनको अलग करना हो तो यूज़ होता है। एंड फॉर ऑब्टेनिंग डिस्टिल्ड वाटर, अगर डिस्टिल्ड वाटर हमें चाहिए, मतलब क्लीन वाटर चाहिए, इम्प्योरिटीज़ बिना का वाटर चाहिए, उसके लिए भी डिस्टिलेशन यूनिट यूज़ होता है। नाउ यू माइट थिंक दैट वॉट इज़ डिस्टिल्ड वाटर। सो डिस्टिल्ड वाटर इज़ अ प्योरीफाइड वाटर, ऐसा वाटर जिसमें कोई इम्प्योरिटीज़ नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जो नॉर्मल टैप वाटर हम यूज़ करते हैं उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती है। तो अगर मुझे प्योरीफाइड वाटर चाहिए तो आई विल पास इट थ्रू द डिस्टिलेशन यूनिट, सो दैट सारी इम्प्योरिटीज़ जो है वो रिमूव हो जाए और मुझे सिर्फ प्योरीफाइड वाटर मिले। नाउ द इम्प्योरिटीज़ इन ओरिजिनल वाटर आर रिमूव्ड। सो एज आई टोल्ड, अगर मुझे क्लीन वाटर चाहिए तो इम्प्योरिटीज़ जो है वो रिमूव हो जाएगी और मुझे सिर्फ प्योरीफाइड वाटर मिलेगा विद द हेल्प ऑफ डिस्टिलेशन यूनिट। सो व्हाट हैपेंस, वाटर जो है वो बॉयल होता है, मतलब इस ये एक इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड डिवाइस है, तो इसे इलेक्ट्रिसिटी से आई कनेक्ट, इसमें वाटर भरते हैं, राइट? सो एक इनलेट होता है जहाँ से पानी भर सकते हैं। सो व्हेन वाटर इज़ फिल्ड इन दिस, इट स्टार्ट्स बॉइलिंग बिकॉज ऑफ हीट। बॉइल होगा एंड इट विल मूव अप, राइट? इट विल मूव अप एंड इन दिस देर इज़ कोल्ड वाटर सर्कुलेशन गोइंग ऑन। सो ड्यू टू कोल्ड वाटर, जो यहाँ पे गर्म होके पानी वेपर ऊपर गया, ड्यू टू कोल्ड वाटर सर्कुलेशन इट विल कंडेंस एंड इट विल कम इन द फॉर्म ऑफ डिस्टिल वाटर ड्रॉपलेट एंड विच आई कैन कलेक्ट इन दिस बीकर, राइट? सो यहाँ पे जो नॉर्मल कंसेप्ट होता है इवेपोरेशन और कंडेंसेशन का, वही यूज़ होता है। ठीक है, क्या होता है, गर्मी में सनलाइट बहुत होती है, गर्मी बहुत होती है, तो ओशन का वाटर जो है वो हीट अप होता है, वेपर बनता है, ऊपर क्लाउड बनता है और ठंडे एनवायरनमेंट की वजह से बाद में कंडेंसेशन की वजह से बारिश आती है। सेम प्रोसेस होता है यहाँ पे, वाटर इज़ गेटिंग बॉइल्ड बिकॉज ऑफ हीट, हियर देर इज़ सर्क्यूलेटिंग कूल वाटर इनसाइड, सो वेपर ऊपर जाएगा बट बिकॉज ऑफ कंडेंसेशन, बिकॉज ऑफ कूलनेस कंडेंसेशन होगा एंड दिस विल कम इन द फॉर्म ऑफ ड्रॉपलेट्स इन दिस इंस्ट्रूमेंट विच आई कैन कलेक्ट इन अ बीकर और एनी ग्लासवेयर। सो वाई एम आई टॉकिंग अबाउट डिस्टिल्ड वाटर, बिकॉज डिस्टिल्ड वाटर इज़ ऑल्सो वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन अ प्लांट टिश्यू कल्चर लेबोरेटरी, बिकॉज डिस्टिल्ड वाटर इज़ विदाउट इम्प्योरिटीज़। सो दिस इज़ ऑल्सो अ स्टेरिलाइज्ड वाटर विच वी विल यूज़ इन ऑल द मीडिया प्रिपरेशन। सो वॉट डज डिस्टिलेशन यूनिट डू, इट एक्सप्लॉइट्स द डिफरेंस इन बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द कंपोनेंट्स इन अ मिक्सचर। सो डिस्टिलेशन यूनिट क्यों सेपरेशन टेक्निक है, बिकॉज दिस एक्सप्लॉइट्स द डिफरेंस इन बॉइलिंग पॉइंट। दो चीज़ है मिक्सचर में, तीन चार कंपोनेंट्स है पर सबके बॉइलिंग पॉइंट्स अलग अलग है, तो उस डिफरेंस को एक्सप्लॉइट करता है। ठीक है, सो डिस्टिल वाटर इज एक्चुअली रिक्वायर्ड इन ऑल टिश्यू कल्चर एक्टिविटीज़। लेट अस अंडरस्टैंड दिस पॉइंट दैट इट एक्सप्लॉइट्स द डिफरेंस इन बॉइलिंग पॉइंट ऑफ कंपोनेंट्स। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे मैंने प्लांट मटेरियल एंड वाटर डाला है, ठीक है, ये जार है, यहाँ पे वाटर और प्लांट मटेरियल डाला, इसको अब हीट करेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, वेपर्स निकलेंगे। ठीक है, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा उसके वेपर्स पहले जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे कूल वाटर है, यहाँ पे साइड्स में ठंडा वाटर सर्कुलेट हो रहा है, तो जिसकी वजह से वेपर यहाँ पे जब जाएंगे तो दिस विल कूल डाउन एंड ड्रॉपलेट्स यहाँ कलेक्ट होंगे,
तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा वो पहले जाएगा वेपर और पहले नीचे सेटल हो जाएगा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट उससे थोड़ा ज़्यादा होगा वो बाद में जाएगा और वो बाद में कलेक्ट होगा, और जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा वो बाद में सबसे लास्ट में, दिस विल गो इन द फॉर्म ऑफ वेपर एंड देन दिस विल गेट कलेक्टेड ऑन द टॉप. सो लाइक इन दिस वे ये प्लांट में जो भी कंपोनेंट्स थे वो अलग अलग यहाँ पे कलेक्ट हो जाएंगे, जिसको बाद में और एक्सट्रैक्शन भी कर सकते हैं. सो दो काम होता है डिस्टिलेशन यूनिट का, एक तो प्योरीफाइड वाटर देता है एंड सेम वे प्लांट एक्सट्रैक्ट के भी अलग अलग कंपोनेंट्स डिस्टिलेशन यूनिट से कलेक्ट कर सकते हैं. नाउ द नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट इज शेकर. एज द नेम सजेस्ट, शेकर इज़ समथिंग दैट विल कीप ऑन शेकिंग. तो ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो हिलता रहेगा, राइट, दिस इज़ कॉल्ड शेकर. तो शेकर इज़ यूज्ड फॉर लिक्विड मीडिया. अब अगर मीडिया लिक्विड है तो उसके लिए शेकर यूज़ करते हैं, बिकॉज शेकर क्या करता है, शेकर अरेट्स द मीडियम, दस प्रिवेंटिंग प्लांट फ्रॉम ड्रॉनिंग. शेकर इज़ यूज फॉर एरेटिंग, मतलब ऑक्सीजन प्रोवाइड करने का काम करता है शेकर. अगर शेक करते रहेंगे तो एरेशन मिलता रहेगा, और एरेशन मिलेगा तो प्लांट ड्रॉन नहीं होगा, मतलब गिरेगा भी नहीं. एंड ऑल्सो कंटिन्यूस मोशन इज समटाइम्स ए रिक्वायरमेंट इन मैनी टाइप्स ऑफ कल्चर. कंटिन्यूसली मूव करता रहे ये बहुत सारे कल्चर का रिक्वायरमेंट होता है. दिस ऑल्सो प्रोवाइड्स इवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स. इमेजिन के कोई मीडिया है वो एक ही जगह पर पड़ा है, तो ऑब्वियसली न्यूट्रिएंट्स कहीं पे जाके कलेक्ट हो जाएंगे, तो उसकी जगह एजिटेशन होता रहेगा, हिलता रहेगा. इफ़ इट कीप्स ऑन शेकिंग देन द न्यूट्रिएंट्स विल बी इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड. दिस इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज रोटेटर और रोटरी शेकर. सो द मेन एम ऑफ शेकर इज़ टू गिव कंटिन्यूस मोशन सो दैट एरेशन टेक्स प्लेस, सो दैट प्लांट डज नॉट ड्रॉन, एंड ऑल्सो सो दैट कंटामिनेशन विल नॉट टेक प्लेस एंड द न्यूट्रिएंट्स विल बी इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड. अब यहाँ पे रोटेशन रेट हम सेट कर सकते हैं, जिसको RPM भी बोलते हैं, ठीक है, रोटेशन पर मिनट. तो मुझे कितना रोटेशन रेट रखना है वो यहाँ पे नॉब्स होते हैं, तो वी कैन सेट. नॉब्स आर देयर एंड डिजिटल डिस्प्ले इज ऑल्सो अवेलेबल. नाउ द नेक्स्ट, ओके, सो मोस्टली ऑल ऑफ द इंस्ट्रूमेंट्स दैट आर देयर हैज़ बीन कवर्ड. नाउ वी ऑल्सो नीड टू नो दैट कोई भी लेबोरेटरी ग्लासवेयर्स के बिना इज नॉट कम्प्लीट, राइट. सो मे इट बी एनी लेबोरेटरी, देयर हैज़ टू बी ग्लासवेयर, दिस इज इनएविटेबल कॉम्पोनेंट ऑफ द लेबोरेटरी, राइट. सो these are required for handling the media, chemicals and plant parts. तो बहुत सारे टाइप के glassware होते हैं which are very much important, जिसमें हम मीडिया कलेक्ट करते हैं, केमिकल्स मेजर करते हैं, राइट, प्लांट पार्ट्स को रखते हैं. सो देर आर ऑल ऑफ दिस glassware. दिस इज़ कॉल्ड Erlenmeyer flask. देन दिस इज़ beaker. Beakers come in various sizes. दिस इज़ ग्रेजुएटेड सिलेंडर. इस पर मेजरमेंट होता है, तो हमें कितना मीडिया लेना है दैट हैज़ टू बी मेजर्ड बाई ग्रेजुएटेड सिलेंडर. देन दिस इज़ राउंड बॉटम्ड फ्लास्क. देन ऑल्सो देर आर पेट्री प्लेट्स, ब्यूरेट्स एंड पाइपेट्स. सो मैनी ग्लासवेयर्स हैज़ टू बी देर इन द लेबोरेटरी एंड अ लैब. वेन एवर वी वर्क इन अ लैब, इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी हैव लैबवेयर्स विद अस. What are labwares? Labwares are all your lab coat, right? Your mask and your hand gloves and your eyeglasses. Why do we wear all this? Because this is all protection. We need lab coat because when we work with chemicals, it happens that sometimes the chemicals may spill. So your clothes should not be damaged because of that. Then mask is important because there are some chemicals that have fumes. So it becomes important that you wear the mask. Hand gloves because the chemicals might spill on in your hand, or sometimes your hands might have microbes. So to stop that, to remove the microbes, we wear hand gloves.
then we also need protective eye glasses, because as I told, some chemicals have fumes, so it should not harm your eyes too, right? So these are also very important part of a plant tissue culture laboratory. Yeah, so I think this is all from my side, but I hope and it is also clear with you. But if you have like any doubt and you want to still ask me, like for example pH meter might be like little difficult for you, or distillation unit, so you can ask me, I'll clear your doubts. Yeah, so I hope that you will go through this, and if there's any doubt, do ask, right? Yeah, so that is it for today. Thank you.